Hello, I am just coming back in 1 minute from the loo. Nazneen is coming, yeah. Hi. Hello, everybody was asking me, are send us the PPTs, and yeah, my co-fellows are superb. Wait, I got scared when you said hello. I wasn't expecting it. I dropped my hearing, I think. Wait, 1 second. Okay. Yeah, I love the books in your background. Huh? Oh. Yeah, do you want to see mine? I'll just show you. Oh, nice. I want a picture. I want all the books. I want to see all the books. Isn't the names? Sure. I'll send you. When I moved in, I have one picture with like a wo jo roadside shop mein se hota hai na pura. So tabhi hamara saman nahi aaya tha, so we kept it like that for. I'll send you that picture. Okay. भी नाज़िन का इसका क्या हुआ उसका लैपटॉप का कुछ तो चल रहा है सब या एंड यू हैव स्टिल नॉट सेंड मी द फॉलो रिक्वेस्ट ऑन इंस्टाग्राम लाइक व्हाट इज द प्लीज नो कैन यू आफ्टरवर्ड्स ओके व्हाई आर थ्री पीपल आई विल टेल यू देयर इज समथिंग आई विल टेल यू व्हेन मैं और नाज़नीन सुबह कुछ तो कॉल पे थे सिटी कॉल के लिए कितना रैंडमली जॉइनिंग कभी भी क्लिक करते क्या पता नहीं मैं एंड नाज़नीन वर ऑन द कॉल एंड समबडी जॉइन गॉड 11:30 फाउंड द वॉइस इज स्टिल जॉइनिंग नाउ दैट टू इज सैटरडे आई नो हाय नाज़नीन कैन यू हियर हाय यस आई कैन आई वाज टेलिंग 11:30 सम रैंडम किड वाज जॉइनिंग ना सॉरी 11:30 को हम लोग कॉल कर रहे थे तो सम रैंडम किड वाज जॉइनिंग ना या लाइक ठीक है चलो एक्चुअली वी हैव लाइक लेट्स डिस्कस ओके उसके बाद हम लोग पीटीएम के बाद चिट चैट करते हैं हां पीटीएम के बाद इंस्टाग्राम आई एम गोना राइट इट डाउन इफ आई एम गोइंग टू फॉलो राइट इट डाउन इट सीम्स I did. I wrote it down. Okay. Clean up follow-ups. Okay. Okay. Wait. Where is my PT? I'll just quickly show you what we're doing for the PTM. Okay. Yeah. Here. So, हम लोग सचिन सर का वीडियो दिखाने वाले हैं ये हमने पहले सचिन सर से पूछा था लाइक इज नॉट द थिंग पहले से पूछा था सिर्फ ही इज जस्ट सेइंग अबाउट लाइक ऑनलाइन स्कूल एंड ऑल दैट सो वो चलाने वाले दैट्स जस्ट आई थिंक अ 2 मिनट वीडियो और 1 मिनट वीडियो ओके उसके बाद एग्जाम के टाइम टेबल्स एक्सप्लेन करेंगे पेरेंट्स को ओके कौन सा एग्जाम है एंड दैट इट विल बी ऑन ज़ूम कॉल वो भी हिंदी में एक बार एक्सप्लेन कर लेते हैं उनको भी समझ जाएगा कितने एग्जाम से टोटली 5 एग्जाम है हमें बताना है एंड रिविजन क्लास बीच में है वो बताना है एंड वी हैव टू एक्सप्लेन टू देम द रूल्स ये हम लोग इसे पढ़ सकते हैं बट वी कैन टेल इन हिंदी ओके टू देम We usually talk in Hindi during the PTM because all the parents are there. So, ये हमारे पढ़ने के लिए है screen sharing. But yeah, before Sachin sir, we have to first introduce you. Okay. Okay. So, do I have to say anything? Like yeah, yeah. Be ready. That's what I'm saying. Just introduce yourself and tell where you're from, whatever you want to say. Okay. Something fun. Just tell them so that they'll feel some connection. That's it. Okay. Yes. Like what? Nothing. So, today's your interview. You have to tell your okay. mice. Last time we'll show them the timetable because what is happening is that nowadays Zoom attendance is becoming good and our async attendance is becoming bad. Mm-hmm.
before async attendance used to be like 50-55%, abhi to it's becoming like 40%, 38% aise ho raha hai. So we have to tell them that okay, Zoom class attend karna theek hai, but like dono homework karna hai. Async. ठीक है, sync and async. So I've all these tabs open, so we can go one by one. We don't have to make it like really long. This can like finish in 15 minutes. ये सब जो बोलना है, ठीक है? And your introduction included, it can finish in 20 minutes. उसके बाद I am just going to say 3 lines. My name is Prinjali. I am from Nagpur and I am going to teach math and science. That's it. हाँ, ठीक है, okay. And okay, whatever. Like I'll be say हाँ. And also we have to tell them that school is not going to start. Okay, for at least 2 months. Diwali tak to cho, matlab, even Sachin sir told us and even in Aditya's mail it is there. So we have to tell them that aap pakad ke chalo, that okay, best case it will start in December, worst case it might not start this year. So please take your online school seriously or whatever. Wo bolna hai. Theek hai? And last 10-15 minutes, we will take questions from them. So half an hour to 40 minutes mein khatam ho jana chahiye PDF. So what will say what? Matlab, no? You should decide now who will explain what. Oh, वैसे okay, ठीक है. मतलब any. I can explain timetable and all. हाँ, ठीक है. You can explain timetable then. Like I can explain. You want to add it, you can add it. Or Pranali can. मतलब देख लेते हैं ना. We'll just keep on passing turns, okay? So that all of us give. No, I do not want to speak in this PTM. I mean, I just want to observe how it goes because this is my first PTM and. वैसे कुछ बड़ी बात नहीं, हम लोग सिर्फ बात करते हैं, parents सुनते हैं और end में कुछ questions पूछते हैं. मेरा भाई बच्चा पढ़ाई कर रहा है, नहीं कर रहा है. Okay, okay. ठीक है, so just उतना ही करना है. हाँ, now for the exams. ठीक है ना, PTM is fine. Exams. It was in the STM record ना नाज़नी. Sorry, क्या? That timetable split. हाँ, so तुम, I mean हम लोगों को भी ना, we'll have to have one, sorry, ये जो rules था ना, यार मेरे कितने tabs open हैं, okay, alright. हाँ, इसमें ना see, हम लोग दो batches करने वाले हैं. All of us are going to do two batches, okay, for the exams. Okay, so if you guys want to note down, also note down, or I will send like whatever I'm noting down. हम लोग दो batches करने वाले हैं every day, okay? Except for the days when we don't have, when we have revision class. So which means that Monday, Tuesday, Wednesday, Friday and next Monday. Friday and next Monday, we will have two calls, 11 o'clock and 2 o'clock. And each of it will be an hour, 1 hour calls, okay? Oh, 1 hour call mein, yes, Nazneen, tell. You are on mute. मतलब each day we are taking 2 calls. Six. No, actually only for RC exams we are taking 2 calls. For math, science and all we are not taking 2 calls. Okay. So Kavya, can you explain how are we going to take 2 calls? I mean, because at 11 AM we are going to take the exams group wise, right? हाँ, मैं वो timetable दिखाती हूँ. अरे यार बच्चे. Who is this cake? This cake is Sushma. अंकिता या सुषमा. अंकिता या सुषमा. ठीक है, so actually I will show you the timetable. ठीक है, तभी समझ में आ जाएगा 1 call कब है, 2 calls कब है. So just I will note it down and also tell you. But English RC exams are 45-minute exams, okay? And I think Max is also 45-minute exams only. All of it is 45-minute exam only. English में I think only level 3 or above is 1.5 hour exam. I don't think एक दो बच्चे ही level 3 के ऊपर है and हम लोग उनको async देने वाले हैं. नाज़नीन 5B में ही है ना, वो जो 3 and above सीज़ा ना, ओनली वन आई. हाँ, सो ओनली सीज़ा, गिव हर एसिंक, ओके? उसको एसिंक दे दो, उसको बोलो करने के लिए. मंडे को ओनली आई विल गिव हर एसिंक. मंडे को ओनली गिव हर एसिंक इन द मॉर्निंग एंड टेल हर लाइक बाय यू नो 1 o'clock और 2 o'clock सबमिट इट टू मी करके. ठीक है, सो 11 AM वी आर गोइंग टू हैव 1 exam है ना. मैं दिखा दूँ तुम्हें, समझ में आ जाएगा. देखो सी मंडे, ओके? मंडे काव्या नाज़नीन प्रणाली, ओके? 11 AM आई एम गोइंग टू टेक. हाँ, काव्या, ओके ओके, नाज़नीन प्रणाली, काव्या 11 AM मंडे विल टेक आरसी राउंड 1 level 0, ओके? 2 o'clock I will take level 2. Okay. You Nazneen will take 0.2 and 2 o'clock you will take 1.5.
प्रणाली के लिए जगह नहीं है सिंक कॉल्स पे. काव्या आई कांट सी योर स्क्रीन, यू शेयरिंग स्क्रीन क्या? हां आई कांट सी ओनली. Sorry. Yeah, I was not even not able to see, but I thought Kavya is just, you know, imagining and just telling us. Wow, okay. You're not able to see. Bolna chahiye na abhi. You can see, kya? No. Yeah, now I can. Wow. I thought you were just telling me, yeah, aise hoga. Nahi. Okay, so see here, Kavya, Nazmi, Pranali. Ye STM record mein hai. I will send you a picture also, theek hai? The thing is, दो कॉल्स कर रहे हैं. ओके, काव्या इज डूइंग टू कॉल्स, 1 at 11, 1 at 2 फॉर आरसी एग्जाम्स ओनली. नाज़नीन इज डूइंग टू, बट व्हाट लेवल सी हियर. प्रणाली यू आर डूइंग 0.5 and 1. ओके, नाज़नीन यू आर डूइंग 0.2 and 1.5, एंड काव्या इज डूइंग 0 and 2. नाज़नीन फॉर 2 and 2.5 and 3 वी आर गोइंग टू गिव देम एसिंक. 2.5 के लिए टाइम नहीं है, सो 2.5 भी वी विल गिव एसिंक ओनली. गॉट इट क्या? Nazneen, you want to switch off your video, kya, if your computer is not supporting? Kavya, do we have to read aloud for 0.5, 0.5? No, that's why your 0.5 and 1, you don't have to read out. 0 and 0.2 only will read out. So me and Nazneen will read out. Ye dono ko read out karne ka zarurat nahi hai. Okay? Got and it. Math okay. Exam, okay, math, so toh we will do it by groups. And each of us gets different groups so that the kids don't get comfortable with us. And next exam mein kuch karne ke liye sochte hain. Okay. So 2.5 and 3 के kids को we will give async, right? Thanks. Yeah. We will send them to personal message में, right? Personal message पे, yes. And what about we are doing with 0.2 kids के? मतलब if we have 4 kids on 0.2, तो उनके लिए we are sending personal message में link. We are sending link on personal message. हम लोग time table भी बना के देते हैं, कल देते हैं, saying that red group में ये बच्चे को ये time पे call होगा, blue group को ये बच्चे पे ये time पे call होगा. But we will also send them a link on personal message before the class. And we will call them. Send करना is confusing ना, मतलब क्या? Group में send करना is not confusing. मतलब if we send the poster also on group. पूरा भेज सकते हैं ना 11 o'clock. ये आई मीन रेड ग्रुप, सिर्फ रेड ग्रुप में देयर आर 20 किड्स. मैं 5 किड्स को, ओके 5 किड्स हैव कॉल इट 11 o'clock, राज, समीर हैव कॉल इट 11 o'clock, देन सीजा और व्हाटएवर, आई एम जस्ट रैंडमली गिविंग आउट नेम, सीजा प्रिंस हैव कॉल इट 2 o'clock करके. तो दो ही कॉल्स होगा ना उस पे पोस्टर पे, एंड इट विल बी सेंट ऑन ऑल 3 ग्रुप्स अलग अलग से. नॉट पूरा 67 किड्स को नहीं बना रही हूँ मैं, रेड ग्रुप का एक पोस्टर बना रही हूँ, ग्रीन ग्रुप का एक पोस्टर बना रही हूँ, एंड okay. Link we will send. Do you want some help in posters? I can send it to you, Pranali. Then maybe you can make it. I can send it to you as an Excel table, and then maybe you can make it. I'll do it on Canva. Link अलग से भेज रहे हैं. Suppose see, okay? मैं RC level 0 exams लेने वाली हूँ. Okay? I'm going to take RC level 0 exams. मेरे पास 5 बच्चे हैं लेने के लिए. आयुष, सिमरन, श्वेता, जस्ट रैंडमली आई एम जस्ट गिविंग आउट नेम्स, ओके 5 बच्चे. तो मैं क्या कर रही हूँ, एग्जाम के पहले आयुष, सिमरन, श्वेता एंड दोस 5 किड्स स्पेसिफिकली आई एम सेंडिंग देम अ पर्सनल मैसेज सेइंग दैट 10 सुबह 10 o'clock आई एम सेंडिंग द मैसेज सेइंग दैट तुम्हारा कॉल है, 11 o'clock एग्जाम है, नोटबुक के साथ आ जाओ करके. ओके, नोटबुक लेके आ जाओ. एट 10:45 आई एम कॉलिंग ऑल द किड्स एंड बाई 10:50 आई एम रेडी ऑन द कॉल विद ऑल द 5 किड्स. ओके, एंड And at 10:55, I'm sending them the, what do you call? The PDF file. Okay. जो level 0 का PDF file है, उनके WhatsApp में भेज रही हूँ after the link. Okay. Now either they can see on the screen, you can share the screen and you can show it to them and they can write, or you can tell them तुम WhatsApp में जाके लिखो, but मेरे सामने लिखो. Okay. They can toggle na, matlab unke phone pe they can toggle between Zoom screen to WhatsApp screen, right? Yeah. So tell them don't leave the meeting. Meeting nahi chhodna hai. Toggle karo, matlab exit press karo is pe, that round wala button hai na. ठीक है. And what if a kid says that he does not have internet and didi problem ho raha hai, aisa kuch ho raha hai? Okay, if somebody disconnects in between or something, right? Mm-hmm. So you immediately, so in the rules we will mention this, okay? Actually, good point.
if you get disconnected. So Kavya, 0 point ka paper we will be showing on screen and they will be solving, right? We are not sending them. Yeah, we will be showing on the screen. But two wagera na, they'll have to come back to the passage, right, Nazneen? Level 2 ka and level 1.5 ka naal passage bada hoga na. So if the kid wants to come back and see the passage to refer to it, so isliye we are sending on WhatsApp also. Personal message mein again. Personal message mein again, yeah. Only with the kids on the call. And like the Pranali said, ye na jo disconnect hote hain, maybe what we can do is right after the call gets over at 12 o'clock, tell them that tumhe aur 15 minute, like we can inform that if suppose you get disconnected and you can't join back, kud solve karo kyunki aapke WhatsApp mein already humne bheja hai this thing. Don't take help from everybody. And by 12 o'clock, you're submitting it along with everybody. Okay. And jo call par the humare saath 11 to 12, they will submit it after the call. Right, after the call to us on personal message. So I'm going to close all the groups. I'm going to close all the groups, red group, blue group, so that they don't send it on the group. Between 10 to 4 or something like that, we can close all the groups. So that wo group par nahi bhejte hain and hume aa jata hai. And if the kids ask more than one hour, so we are not giving them, right? We are actually, it was also mentioned in the group that max, that we can max give them 20 minutes, I think. More, na? Like they more, yeah. But we all, but we will have to mark it and we will have to also pen down that who these kids are. We will be making a note of them. So maximum 1 hour 15 minutes is zyada nahi lagna chahiye. 12:15 tak you should close the call and you should get. And I think it should be manageable, like 5 kids per, matlab maximum 5 kids per this thing. Yeah, 6-7 kids for the RC rounds. Okay. 10-10-10. Okay. Haan. Yeah, got it. Yeah. Haan, but max and max mein problem ho sakta hai kya? Dekhna padega. Like let's because see. Because we'll be having 20 kids. Yeah. So let's see on Monday how this goes. Okay. And then we'll have to decide whether max do bar karna padega, aise hi. Matlab max green half karna padega, red half karna padega. Ya saath mein le sakte. Theek hai na? Yeah. But I think also it will make sense that we are also taking maths as half-half karke. Kyunki anyway we are taking RC ka 11 and 2 baje do bar. So let's take maths like that as well, right? Karte hain kya? Theek hai, chalega. Haan, matlab 11 aur 2 baje we already have a slot and matlab 10-10 kids karte hain, it will be easier for us as well. ठीक है मैं फिर मतलब मैं kids का ही सारा kids का ही timetable बना देती हूँ किसका 11 o'clock call होगा किसका 12 o'clock call होगा और किसके साथ होगा. ठीक है मतलब राज है तो राज को 11 o'clock call होगा okay for all the exams maybe and he will be with maybe actually one didi only then he can be with like Kavya didi will take all of Raj's calls okay. Yeah, actually. But isme problem hoga then actually wait. Round two. Then we will see na round two mein to humko waise bhi there will be kids who might pass who will not and the kids who pass. Like, round two will be again actually given to everybody. Yeah, so that we can then figure out. Match tak ka same rakhte hain. Haan, it will change. So actually I think one day hi timetable bhej sakte hain. Because Raj, मैं suppose level 2 दिया, okay? And ऐसे Kavya दीदी के साथ तुम्हें 11 बजे call है, okay? But Raj pass किया and he has to attend 2.5, okay? So 2.5 round 2 maybe Nazneen is taking. And okay, but what I'm saying is कि level 1 और math दोनों का एक साथ भेज सकते हैं. Then level 2 का या RC round 2 का फिर हम लोग बाद में भेज सकते हैं ना? हाँ, चलेगा, ठीक है, मतलब Monday and Tuesday together, ठीक है? हाँ, हाँ, हाँ. ठीक है. By one day, so okay, RC and math we can combine. Okay, okay, cool. What, Monday ko we are taking math also? No. We are just sending them, okay, the timetable saying that, okay, Kavya Didi ke saath 11 o'clock, okay, these kids have call, Raj, Sameer, this thing, okay, and Kavya Didi ke saath 2 o'clock, these kids have call, and then Nazneen Didi ke saath these kids have call for Monday and Tuesday. And like that for Pranali Didi. Okay. Got it? Yesterday some kid called me Priyanka Didi. Like who's Priyanka? Didi. Like a Pranali Didi. Get used to more creative names. Okay. I'm still confused about this. Yeah. Okay. I don't think we have time now. We have to stay after the call for 15 minutes. Okay. Yeah.
So Nazneen, just like before 6 o'clock we'll try to end, okay? Okay. Because it's already 5:50, we have to post a reminder on the group for them to start joining. Nazneen, do you have to go somewhere? No, I have a call with another my group. Okay. Kitne baje hai? At 5:30. I thought we have only 20 or 30 minutes ka max PTM uske baad game. फिर क्या करना है कब डिस्कस करना है बिकॉज वी हैव टू डिस्कस ना कैसे कर रहे हैं करके ओके देन आई विल मैनेज आई विल जॉइन 5-10 मिनट लेट ओके वी विल ट्राई टू ग्रैब इट अप अदरवाइज ओके आई विल मीन मैसेज ऑन द ग्रुप एंड वी विल एक्सप्लेन इट टू यू आल्सो ओके बट लाइक लेट्स स्टे टिल मे बी 5:50 और समथिंग ठीक है I know tomorrow, I know, I should not say this, that let's get on a call tomorrow. देखते हैं, मतलब worst case तो करना पड़ेगा, क्योंकि exams तो करना है Monday. Let's figure that out. Actually, okay, let's, let me post a reminder on the group, okay? And, I think Do you want me to admit people? Like, Preetam has come and then cake. Yeah, I think we can. Yeah, should we wait for 2-3 more minutes? नहीं तो कीच कीच करते रहेंगे. रुको. Okay, will you stop sharing this? Okay, I'm posting a reminder, okay? Joint call now. Yes. Notice board. Nazneen, Didi, I can't see your screen. My screen? Yeah, your video is not visible. She's off the video, na? Because okay. I can't hear, na? I have internet. Okay, I thought there is some problem. And just maybe 5 minutes ke liye keep it on na, so that the kids see you, and after we start sharing, you can keep it off. Chalega na? Nazneen. Your video, Pranali. I can't see your video. Your videos are off, or I can't see. You can't see. Our videos are on. Okay, your immobile se join kiya na? You guys can see my video, kya? We can. Yes. Abhi na we can. Dono ka bhi. Okay, wait, I have started call. I made all of you co-hosts or not? Wait one second. Yes, you did. Yes, you did. Nazneen connected. Nazneen is also co-host. Okay. I really want to meet Aaron's mother, you know. She's always so sweet on the call. Chalo, okay. Actually, start admitting people, okay? Okay, I'm admitting, okay. All the best, guys. Okay, you should say all the best to me. Lana to. Hi Pranali Didi. Hi Preetam. Hi Preetam ki mummy. Hi Kadija. Hi. Kadija, your parents here? Haan. Okay, Didi hai na baju mein. Haan, okay. All right. Now that. Na. Parents kaise? Start admitting people, okay? Yeah, I am doing that. Hi everyone, thank you for coming on time. हम लोग 5 बजे शुरू करेंगे, okay? प्लीज मम्मी पापा को भी बुला लो अपने साथ में एंड मम्मी पापा को कॉल पे रहने के लिए बोलो ओके okay?
हाय दीदी। हाय पूजा। पूजा साथ में आपको भी बुला लेना, मम्मी पापा नहीं है तो दीदी कोई है या कोई बड़े वाले है तो उनको बुला लेना। मम्मी है क्या? ओके बुला ले। हाय कृष्णवेणी, हाय समीर, हाय काजल, हाय राज, मम्मी भी है। हाँ हाय पूजा की। काव्या हु इज दिस गुरुदीन? हाँ गुरुदीन इज राज। ओके शुड आई रीनेम हिम? ये ओके। हाय रेनू। थैंक यू टाइम पे आने के लिए। 5 मिनट वेट करते हैं 5 o'clock बजने तक। तब तक आप लोगों को कुछ क्वेश्चन है, कुछ भी बोलना है तो बोल सकते हैं। Raise your hand and you can tell them. Okay, 5 मिनट में शुरू सब लोग आने थे। हेलो। Hi दीदी। Hi it's अंकिता। Hi अंकिता। बुला लेना। Okay. Okay. Hi Kathy. Hi. हाय सुषमा। सुषमा कॉल योर पेरेंट्स। ओके मम्मी पापा को भी साथ में बैठने के लिए बता दो। समीर इज देयर। हाय दीदी। हाय समीर। समीर को समीर मम्मी पापा को भी साथ में बैठने के लिए बोलना। ओके हाँ मम्मी है। हाय समीर की मम्मी। हाय काव्या, डू यू वांट मी टू टेल अटेंडेंस? क्या विल वेट? हां ओके 5 o'clock. Nazni, who's cake? Yeah, I was asking the same. Hi, Huda. Who's Huda? हाय थैंक यू सब टाइम पे आने के लिए। हम और 3 मिनट में शुरू करने वाले, 5 बज जाएगा तब। आई एम नॉट शिवांगी। या शिवांगी इज ब्रदर ना नाज़नी, दैट इज आरिन काव्या मो। हाय रिया। आई कांट सी एनीवनस वीडियो ओनली। ओ यू कांट गेट, आई थिंक इट्स शिवांगी। हाय नुसाइबा। सब लोग को टाइम पे आने के लिए। ओके हमारे साथ एक नया दीदी भी है, हम लोग उनका भी इंट्रोडक्शन करवाएंगे। एंड आई रिक्वेस्ट तब तक ओके एवरीबडी टू बी ऑन म्यूट बिकॉज लाइक लास्ट टाइम ओके सारे बच्चे ज्वाइन करेंगे एक। प्लीज म्यूट पर रखना, हम लोग सबको चांस देंगे। पर हम लोग 15 मिनट से ज्यादा बात नहीं करने वाले हैं, उसके बाद आप लोग आपको जो भी सवाल है जो भी प्रश्न है आप करते हैं उसके बाद। सो तब तक प्लीज अपना माइक बटन म्यूट पर रखना क्योंकि बहुत सारे बच्चे कॉल पे हैं। ओके नारायण मम्मी भी साथ में है, मम्मी पापा उनको भी बुला लेना। बाबा ये बटन चालू करके बोल रहे हो। टाइम फॉर क्वेश्चंस एंड में। ओके एंड में 5:20 को 15 क्वेश्चन पूछने के लिए टाइम देंगे। ठीक है
Nothing got dropped off and she has joined from the mobile phone now. Okay. We'll start in 2 minutes, okay? All right. Aaron, where's your mom and dad? Hi, Khadija, Sameer, Raj, Krishnaveni. Hi, everyone. I'm so happy to see everyone's face. Good afternoon, Didi. Good afternoon, Kavya. Mummy, ko bhi bula lena, Baba. Good afternoon, Didi. Good afternoon. Good evening, Didi. Good evening. Evening is correct. Abhi. Yeah. Good evening, Didi. Good evening, everyone. I think we can start. It's 5 o'clock. Okay. Came on time. Thank you so much. बिफोर वी स्टार्ट मीटिंग मेरे को आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट है सारे मम्मी पापा और सारे बच्चे से ओके काव्या दीदी नाजनी दीदी एंड प्रणाली दीदी आर गोइंग टू टॉक फॉर 10 मिनट्स ओके 10 मिनट के लिए हम लोग आपको हमारे तरफ से जो बोलना है बोलने वाले हैं तब तक प्लीज अपना माइक बटन म्यूट पर रखना सो दैट डिस्टर्बेंस नहीं आता बाकी सबको और 10 मिनट्स के बाद हमने बोल दिया हमारा जो भी बोलना है बोल दिया उसके बाद यू कैन आस्क अस एनी क्वेश्चंस वन बाय रेजिंग अ हैंड हाथ उठा के पूछो क्योंकि सब लोग एक साथ अनम्यूट करके पूछोगे तो सबको डिस्टर्बेंस होगा सो हाथ उठा के एक बाय एक पूछ सकते हैं ठीक है एंड सपोज आपको टाइम नहीं मिलता है पूछने के लिए तो बाद में कॉल करके भी हमें कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं थैंक यू फॉर कमिंग टू द 5th पेरेंट टीचर मीटिंग ये एक्चुअली 5वीं पेरेंट टीचर मीटिंग है हम लोग हर महीने एक पेरेंट टीचर मीटिंग रखने के लिए कोशिश करते हैं सो दैट आपको भी पता चल रहा है आपके बच्चे ऑनलाइन कैसे सीख रहे हैं करके हम सबको पता है दैट कोरोना वायरस की वजह से स्कूल्स बंद पड़ा है अभी 6 महीना हो गया स्कूल्स बंद होके मुंबई में अभी भी सिचुएशन ठीक नहीं है काफी कोरोना वायरस केसेस अभी भी है तो इसलिए हमें मैसेज आया सरकार से दैट स्कूल और 2-3 महीने के लिए नहीं खुलने वाला है आप पकड़ के चलो दैट दिवाली तक तो खुलने नहीं वाला है स्कूल करके 5वीं के बच्चे के लिए बाकी सबका मुझे नहीं पता है 9th स्टैंडर्ड 10th स्टैंडर्ड का हमें नहीं मालूम है बट 5वीं के बच्चे के लिए दिवाली तक तो नहीं खुलने वाला है बट उसके बाद भी खुलेगा नहीं खुलेगा वो सरकार के ऊपर है वो क्या बता रहे हैं दैट सिचुएशन इम्प्रूव हो गया नहीं हुआ कोरोना वायरस का उसके हिसाब से वो लोग डिसाइड करेंगे तो स्कूल बंद है मतलब हम लोग ऑनलाइन स्कूल कर रहे हैं मतलब हमारा पढ़ाई रुक जाएगा हम लोग ऑनलाइन स्कूल अभी 6 महीने से करते आ रहे हैं जितना टाइम स्कूल नहीं खुलेगा तब तक करते रहेंगे सो दैट हमारा बच्चे का पढ़ाई रुकेगा नहीं एंड वी कीप लर्निंग आपके बच्चे काफी मेहनत कर रहे हैं क्लासेस टाइम पे आके होमवर्क करके काफी बच्चे कर रहे हैं बट कोई कोई बच्चे कर भी नहीं है तो दोनों को हम लोग को बोलना चाहिए so let's actually start the parent teachers meeting abhi so for the first or this thing mereko sirf share karna hai aapse ye hamara hm sir hai sachin sir okay kafi log ne mila hoga unse actually before hm sir mereko actually aapko ek yes didi special guest se introduce karna hai ek special guest se aapko introduce karna hai pranali didi ओके प्रणाली दीदी हमारे नए दीदी है लास्ट ईयर आपको 3 दीदी पढ़ाते थे फ्लोरेंटिना तारिका और नाजनीन दीदी इस साल भी 3 नए दीदी से काव्या दीदी को तो आप जानते हो अभी तक अभी एक नए दीदी आए हैं काफी मम्मी पापा ने तो मिला नहीं होगा सो प्रणाली कैन यू लाइक इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड जस्ट यू नो टेल देम अबाउट यू या हाय एवरीवन मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आप सबसे मिलके आई थिंक मेरी ऑलरेडी काफी सारे लोगों से बात हो चुकी है और मेरा नाम प्रणाली है जैसे काव्या ने बताया मैं मुंबई से नहीं हूँ मैं नागपुर से हूँ और मैं अभी भी नागपुर में हूँ और जब तक स्कूल शुरू नहीं होंगे हम लोग ऐसे ही ऑनलाइन पढ़ाएंगे और ऑनलाइन ही आप लोगों से बात होती रहेगी मैं आपके बच्चों को 2 साल मैथ्स और साइंस पढ़ाऊंगी सारे बच्चों को या सो दैट इज इट आई वुड लाइक यू टू कंटिन्यू
सो एज उन्होंने बताया काव्या दीदी 5A जो मॉर्निंग शिफ्ट में आता है उसमें पढ़ाने वाले हैं, नाज़नीन दीदी 5B क्लास को पढ़ाने वाले हैं जो आफ्टरनून में आता है, एंड नाज़नी आई मीन प्रणाली दीदी मैथ्स और साइंस दोनों बच्चे को 5A और 5B दोनों को पढ़ाने वाले हैं। ये तभी स्कूल शुरू होगा तभी ये होगा, बट जब तक स्कूल शुरू नहीं होगा और ऑनलाइन स्कूल कर रहे हैं तीनों दीदी सबको सिखाएंगे। ओके सो डोंट वरी अबाउट दैट नाउ। ओके लेट्स गो ऑन टू द नेक्स्ट थिंग। ओके ये सचिन सर है, सचिन सर से आप सबको एक मैसेज है, आपने पहले भी देखा होगा बट मैं वापस बोल रही हूँ सो दैट ओके आप सब लोग को पता है दैट पता चलता है दैट ऑनलाइन स्कूल कितना इम्पोर्टेंट है करके। आशा करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आज मैं आपके सामने एक मैसेज लेकर आया हूँ। आप लोगों को ये जो ऑनलाइन क्लास मिल रही है इसमें टीचर्स काफी मेहनत करते हैं और जब तक ये स्कूल नहीं खुलेगी तब तक सिर्फ ये ऑनलाइन मेथड ही है जिसे हम आपको पढ़ा सकते हैं। तो आप एक रिस्पॉन्सिबल स्टूडेंट की तरह अपने अपने टाइमिंग्स पर क्लास को ज्वाइन करें, जो प्रोग्राम आपको दे रहे हैं उसको सीरियसली फॉलो करें, क्योंकि अगर आप ये करेंगे तभी ही आप अपने स्टडीज में डेवलपमेंट ला पाएंगे और जो टीचर्स कर रहे हैं आप उनके साथ बने रहेंगे। एक लेसन अगर आपका छूटता है तो आपके साथ में पूरा जो नेक्स्ट लेसन है वो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि यही जो मैं ऑनलाइन मेथड का टीचिंग चल रहा है यही हमारा मेथड रहेगा और आप सब इसको सीरियसली लें अपने होमवर्क को अपने क्लासेस। ओके ये हमारा सचिन सर का मैसेज था, उन्होंने भी सेम चीज बताया दैट ऑनलाइन स्कूल अभी हमारा स्कूल है तो उसको सीरियसली लो, रोज जो भी क्लासेस हो रहे हैं उसके टाइम पे आओ, जो भी होमवर्क दे रहे हैं उसको टाइम पे करो, अटेंडेंस रोज लिया जा रहा है, स्कूल को सबमिट कर किया जा रहा है दैट कौन बच्चे रोज अटेंडेंस कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, कौन टेस्ट दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, सो प्लीज उसको सीरियसली लो, ये फर्स्ट चीज हमें बताना है। सेकेंड चीज हमें बताना था दैट हमारा ऑनलाइन स्कूल शुरू होके 6 महीना हो गया। ओके 6 मंथ्स हो गया हमारा, मार्च में बंद हुआ था, हमने अप्रैल मई में चालू किया था, अभी सितंबर हो गया। तो मध्यवर्ष परीक्षा विच इज मिड ईयर एग्जाम्स जो मिडिल ऑफ द ईयर में लेते हैं वो मंडे से है हमारा। मैंने पेरेंट्स ग्रुप में नोटिस बोर्ड ग्रुप में ये टाइम टेबल हमने शेयर किया है, हिंदी में भी शेयर किया है सो दैट मम्मी पापा को भी पता चलता है दैट कौन सा एग्जाम कौन से दिन है। मंडे को 5 एग्जाम्स होने वाला है। ओके 3 इंग्लिश एग्जाम 1 मैथ्स एग्जाम और 1 साइंस एग्जाम। सो मंडे को इंग्लिश का एग्जाम अंग्रेजी का एग्जाम होने वाला है, ट्यूसडे को गणित का एग्जाम मैथ्स एग्जाम होने वाला है, वेडनेसडे को अंग्रेजी का 2nd एग्जाम होने वाला है, थर्सडे गुरुवार को कुछ एग्जाम नहीं है, फ्राइडे को अंग्रेजी 3rd एग्जाम है, सैटरडे को साइंस एग्जाम है, फिर उसके बाद रिविजन क्लास है मंडे को एंड ट्यूसडे को इतिहास एग्जाम विच इज हिस्ट्री एग्जाम है। ओके ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में मैंने शेयर किया है सो दैट बच्चे भी पढ़ पाएंगे और पेरेंट्स भी पढ़ पाएंगे क्या क्या एग्जाम कौन से दिन है। प्लीज सारे एग्जाम्स को नोट डाउन कर लो, जो भी ब्लू कलर में है वो सारे एग्जाम्स है। ओके 6 एग्जाम्स है, ये 6 एग्जाम्स सारे आपको अटेंड करना है, एक भी नहीं छूटना चाहिए। अब एक एग्जाम में भी एबसेंट होंगे तो उसके एग्जाम का एबसेंट मार्क किया होगा जाएगा, सो प्लीज सारे एग्जाम्स पर आओ। और सारे एग्जाम्स इस बार जूम कॉल पे हो रहा है, कहाँ पे हो रहा है जूम कॉल पे, आपके बच्चे को जूम कॉल पे आना चाहिए, हमारे सामने बैठना चाहिए और हमें जूम कॉल खत्म होने के बाद एग्जाम को सबमिट करना चाहिए। सो प्लीज एंश्योर करो दैट ओके आपके बच्चे एग्जाम को आ रहे हैं। एग्जाम का कॉल का टाइमिंग आइदर 11 बजे होगा या 2 बजे होगा, हम लोग एक दिन पहले बताएंगे आपके बच्चे का कॉल कब है करके। सो प्लीज इस हफ्ते जितना हो जाए आपके मोबाइल घर पे रखो सो दैट बच्चे एग्जाम्स दे पाएंगे। हम लोग 3 बजे के पहले खत्म कर देंगे एग्जाम्स, तो प्लीज उनको डिवाइस अवेलेबल है मतलब मोबाइल अवेलेबल होता है वो देख लो। एंड या एग्जाम का थोड़ा रूल्स बताना चाहते हैं 2 मिनट के लिए। एग्जाम जूम कॉल पर होने वाला है, एज आई सेड 11 बजे होने वाला है या 2 बजे होने वाला है, आपको एग्जाम जूम कॉल पर लिखना है हमारे सामने और जूम कॉल खत्म होने के बाद 5 मिनट में सबमिट करना है आपके एग्जाम्स। 6 एग्जाम्स है, इंग्लिश का 3 मैथ्स का 1 हिस्ट्री का 1 और साइंस का 1, ये 6 एग्जाम सारे आपको सबमिट करना है। ओके नहीं तो एग्जाम में एबसेंट मार्क होगा आप सारे एग्जाम्स नहीं कर रहे हो तो। एंड हमने बच्चे के साथ गोल सेट किया है, गोल सेट मतलब हम कहाँ पे है हमें कहाँ तक
पहुंचना है. सपोज हम लोग यू नो 60 लेते हैं बट नेक्स्ट टाइम मेरे को 70 मार्क्स लाना है, या इस बार मैंने 70-70 मार्क लिया नेक्स्ट टाइम मेरे को 80 लाना है, ऐसे गोल सेट किया. सो सारे बच्चे को ये चीज पता है, प्लीज वर्क हार्ड एंड रीच योर गोल्स. ओके, एंड जो भी 5A का बच्चे है वो काव्या दीदी को एग्जाम शीट भेजेंगे, एंड जो भी 5B का बच्चे है वो नाजनीन दीदी को एग्जाम शीट भेजेंगे, सो दैट करेक्शन के लिए ईजी हो जाएगा. एंड ये एग्जाम का रिजल्ट हम लोग अक्टूबर फर्स्ट वीक में बताएंगे. अभी सितंबर चल रहा है, ये 10 दिन एग्जाम होने वाला है, उसके बाद हम लोग करेक्ट करके आपको बच्चे का रिजल्ट बताएंगे. ये आपका 5वीं का क्लास है, सो डोंट अभी मतलब हॉलीडेज नहीं चल रहा है, समर हॉलीडे छुट्टी नहीं चल रहा है, हमारा काम है दैट हम एग्जाम आके देते हैं. प्लीज डरो मत और ये मत करो दैट एग्जाम है, बट प्लीज सीरियसली आके दो एग्जाम्स को. ओके, आपका पढ़ाई चालू है. ओके, हम जितना हो सके हम पढ़ाई करेंगे ऑनलाइन में भी, बिकॉज ऐसे कोरोना वायरस है करके हमारा पढ़ाई नहीं छूटना चाहिए. एंड नाज़नीन, डू यू वांट टू, नाज़नीन और प्रणाली, डू यू वांट टू एक्सप्लेन द न्यू टाइम टेबल टू देम? लास्ट थिंग हमें जो एक्सप्लेन करना है, हमने नए टाइम टेबल इंट्रोड्यूस किया सितंबर महीने में इंट्रोड्यूस किया. नाज़नीन दीदी आपको बताने वाले हैं नए टाइम टेबल में क्या टाइम पे क्या हो रहा है. ओके, सो नाज़नीन डू यू वांट टू कंटिन्यू? जैसे काव्या दीदी ने बताया कि हमने न्यू टाइम टेबल बच्चों को दे चुके हैं, बट मैं आपको वापस से टाइम टेबल बताऊंगी. हर दिन बच्चों में 10 बजे उनको होमवर्क आता है, मॉर्निंग मीटिंग का या मैथ का या साइंस का, हर रोज 10 बजे, मंडे के दिन, ट्यूसडे के दिन, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, 10 बजे उनको 2 होमवर्क आता है, और एक हिंदी या मराठी का आएगा, और एक सब्जेक्ट होमवर्क आता है जो इंग्लिश है, उनका लैंग्वेज होमवर्क इंग्लिश हो गया या साइंस हो गया या तो फिर आर्ट या फन एक्टिविटी. 11 बजे बच्चों का 4 दिन जूम कॉल होता है, मंडे के दिन कंपलसरी होता है, ट्यूसडे, वेडनेसडे, Nazneen, you're frozen. Okay, now? Yeah, we can hear you properly. 11 बजे उनका जूम कॉल होता है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, और ये कंपलसरी है हर बच्चों को अटेंड करना, सभी का 11 बजे जूम कॉल होता है. 12 बजे उन्हें जूम कॉल में जो हम पढ़ाते हैं वो, और उनका जो भी सब है हमने जूम कॉल में जो भी पढ़ाया उन्हें वो पिक्चर 12 बजे तक हमें कर भेजना होता है. CW मतलब क्लास वर्क जो हम जूम क्लास में लेते हैं वो उन्हें जूम कॉल रखने के बाद तुरंत हमें भेजना होता है. अगर बच्चे वो होमवर्क नहीं भेजते हैं 12 बजे तो उनका अटेंडेंस मार्क नहीं होगा. तो प्लीज आपको ये ध्यान देना है कि आपके बच्चे ने 11 बजे क्लास अटेंड किया है तो 12 बजे कॉल रखने के बाद वो जो भी क्लास में वर्क कर रहा है हमें भेज रहा है. अगर नहीं भेजता है तो उनका अटेंडेंस मार्क नहीं होता है. 6 बजे आपको दोनों होमवर्क सबमिट करना होगा वापस. जो मॉर्निंग में सुबह भेजा है वो 6 बजे को आपको सबमिट करना है. सो सिर्फ ये सुनो, 10 बजे को 2 होमवर्क आता है व्हाट्सएप ग्रुप में जो मुझे लिख के भेजना है, वो हिंदी मराठी का होगा या मतलब सब्जेक्ट का होगा. वो 10 बजे 2 होमवर्क आता है. 11 बजे रोज हम कॉल पे आके पढ़ेंगे क्योंकि बच्चे को होमवर्क नहीं समझ रहा है हमने जो भेजा है, तो 11 बजे हम लोग कॉल पे आएंगे और वो पूरा सिखाएंगे. 11 से 12 जो भी क्लास में लिख रहे हैं वो चीज उनको ग्रुप में भेजना चाहिए, सो दैट हमें पता है दैट वो क्लास में होमवर्क क्लास वर्क कर रहे हैं करके. उसके बाद जो हमें 10 बजे को भेजा था वो होमवर्क उनको 6 बजे को दोनों होमवर्क सबमिट करना है, इतना ही है. तो आपके बच्चे को आपको क्या देखना है, रोज जूम कॉल पे आया क्या मेरा बच्चा, एंड दूसरा मैंने मेरा बच्चा दोनों होमवर्क किया क्या, जो भी होमवर्क भेजा है हिंदी और मैथ्स, मराठी एंड साइंस, जो भी दोनों होमवर्क भेजा क्या करके. हमें क्या हो रहा है, कोई कोई बच्चे जूम कॉल पे आ रहे हैं और होमवर्क नहीं कर रहे हैं, या कोई कोई बच्चे होमवर्क कर रहे हैं एंड जूम कॉल पे एक ही कर रहे हैं, दोनों चीज साथ में नहीं कर रहे हैं. दोनों करना चाहिए, जूम कॉल पे भी आना चाहिए और दोनों होमवर्क भी आपको करना चाहिए. ओके, नहीं तो आपका पूरा अटेंडेंस मार्क नहीं होगा. हम शाम को 6 बजे जो अटेंडेंस भेज रहे हैं प्लीज मम्मी पापा उसको चेक करो. हम जितना हो सके उसको हिंदी में भी बना के भेज सकते हैं आपको नेक्स्ट वीक से. सो आपके बच्चे ने जूम कॉल अटेंड किया क्या, आपके बच्चे ने होमवर्क किया क्या, मैं आपको दिखा सकती हूँ एक बार चाहिए तो इस पे. जस्ट 1 सेकेंड.
हम लोग ऐसे आपको अटेंडेंस भेजते हैं. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क इन 5 मिनट्स. हमारा 5 मिनट पे बात करके खत्म हो जाएगा, उसके बाद आप पूछ सकते हो. हम लोग रोज शाम को ये भेजते हैं आपको, ओके? रोज शाम को 6 बजे ये भेजते हैं जिसपे सारे बच्चे का नाम लिखा होता है. तो आपके बच्चे को पूछो आपका नाम कौन सा है. अफसाना, आयुष, हीना जैसे सारे बच्चे का नाम दिया है. ऊपर हम भेजते हैं उसने आज जूम क्लास अटेंड किया क्या. हरा कलर का होता है मतलब उन्होंने जूम क्लास अटेंड किया. लाल कलर का होता है मतलब उन्होंने जूम क्लास अटेंड नहीं किया. और दूसरा कॉलम जो होता है उन्होंने आज का होमवर्क भेजा क्या. जो होमवर्क सुबह 10 बजे को भेजा था वो उन्होंने भेजा क्या. अगेन वापस ग्रीन कलर मतलब उन्होंने भेजा, लाल कलर मतलब उन्होंने नहीं भेजा. तो आपके बच्चे का क्या होना चाहिए, दोनों होना चाहिए. आयुष ने जूम कॉल भी अटेंड किया और काम भी खत्म किया. काजल ने दोनों किया बट हीना ने ये नहीं किया. वैसे आपको देखना चाहिए रोज मम्मी पापा से. सिर्फ हम ये पूछ रहे हैं तो शाम को 6 बजे को ये चेक करो, या मतलब आप रात को 8 बजे सोने के पहले चेक करो मेरे बच्चे ने जूम कॉल अटेंड किया क्या और काम खत्म किया क्या. ठीक है. सो दिस इज ऑल दैट वी हैड टू से. आई एम गोइंग टू स्टॉप शेयरिंग माई स्क्रीन. नाज़नीन और प्रणाली, डू यू वॉन्ट टू एड एनीथिंग? हाँ, मुझे कुछ ऐड नहीं करना है, पर सारे बच्चों को और मम्मी पापा को बस इतना बोलना है कि वी आर टेकिंग एग्जाम्स, तो उसमें डरने की कोई बात नहीं है. किसी को कोई कुछ चीजें समझ में आई है नहीं आई है, वी आर ऑलवेज देयर. हम लोग हमेशा कॉल पे अवेलेबल है, तो आप लोग कभी भी कॉल करके पूछ सकते हो कि दीदी ये नहीं समझा है या वो नहीं समझा है. हम लोग आपकी मदद करने के लिए पूरा टाइम है वहीं पे. ठीक है, तो बिल्कुल डरना नहीं है एग्जाम के लिए. एग्जाम का जस्ट लाइक कि हमको पता रहेगा कि आप लोग अभी कहाँ पर हो, आपको और कहाँ आगे मदद चाहिए. ठीक है. थैंक यू प्रणाली फॉर सेइंग दैट. वेरी गुड दैट एग्जाम से प्लीज डरो मत दैट मैं एग्जाम्स दूंगी और कुछ हो जाएगा करके. सारे बच्चे को सिर्फ हमें पता चलना है दैट सीख रहे हैं नहीं सीख रहे हैं ऑनलाइन पे. अब जितना सीखा है उतना ही लिखना है. नहीं पता है तो आप नहीं पता बोल सकते हैं, बट एग्जाम आना चाहिए. ओके, जितना लिख रहे हो उतना ही लिखो, आपको जितना आता है. सो देन हम लोग उससे क्या करेंगे, नेक्स्ट टाइम क्या सीखना है हमें उससे पता चलेगा. ये बच्चे को ये समझा नहीं समझा नहीं समझा, तो हम वापस सिखाएंगे उतना ही. सो प्लीज डोंट बी स्केयर्ड ऑफ द एग्जाम्स एंड कम टू ऑल द एग्जाम्स. कितने एग्जाम्स है, 6 एग्जाम्स है. सारे एग्जाम्स को अटेंड करना एंड सारे जूम कॉल्स पर होगा. रोज एक एक घंटा ही होगा. ओके, 11 बजे होगा या 2 बजे होगा, एक एक घंटा ही होगा. उसके अलावा कुछ होमवर्क नहीं है नेक्स्ट वीक. उसके अलावा कुछ भी होमवर्क नहीं भेजेंगे क्योंकि बच्चे को नेक्स्ट डे एग्जाम के लिए पढ़ाई करना चाहिए ना, मतलब अगले एग्जाम के लिए. तो कुछ और होमवर्क नहीं भेजेंगे, सिर्फ आपको आके नेक्स्ट वीक एग्जाम्स देना है. उसके बाद हम लोग वापस एग्जाम्स खत्म होने के बाद स्कूल वापस शुरू करेंगे जहां पे टाइम टेबल के हिसाब से आएगा. ठीक है. और जैसे दीदी ने बताया कि जूम कॉल रखने के बाद हमें उनका जो होमवर्क होता है वो भेजना है, तो एग्जाम का भी सेम है. बच्चे हमारे साथ जूम कॉल पे एग्जाम देंगे, रखने के बाद उन्हें वो फोटो भेजना है. अगर वो बच्चे ने फोटो नहीं भेजा एग्जाम का लिखा हुआ तो हम उन्हें मार्क्स नहीं दे पाएंगे. तो आपको इस चीज का बहुत अच्छे से ध्यान देना है कि बच्चा हमें क्लियर फोटो, मतलब क्लियर क्लीन फोटो दे रहा है. ब्लर है तो हम उसे रीड नहीं कर पाएंगे, मार्क्स नहीं दे पाएंगे. तो आपको इन सब चीजों का बहुत ध्यान देना है अभी कुछ दिन तक, प्लीज. ये आप सबसे रिक्वेस्ट है. थैंक यू. किसी को कोई क्वेश्चन है पूछ सकते हैं, एक एक करके अपना हैंड रेस करके. प्लीज हैंड रेस करो एक एक करके. हम लोग एक एक से सवाल लेंगे और हमें हमारे पास 15-20 मिनट है सवाल पूछने के लिए. मैं एक एक से नाम लूंगी फिर आप बता सकते हो. सेजल, टीचर की मम्मी. अरे टीचर, इसका टाइमिंग थोड़ा चेंज कर दो ना आप. एक्चुअली देखो क्या प्रॉब्लम हो रहा है, दैट हमारे भी अलग अलग सा कॉल है, 70 बच्चे है. ठीक है, तो हम लोग जितना हो सके, काफी बच्चे से पूछा एंड काफी बच्चे ने बोला 11 बजे को हम लोग आ सकते हैं करके. एक दो बच्चे को ही प्रॉब्लम हो रहा है जो भी 11 बजे को आ नहीं पा रहे हैं. जैसे कि सेजल है, नेहा है, जिनका 11 बजे को आ नहीं पा रहे हैं क्योंकि उनका क्या भाई बहन का कॉल तभी होता है करके. हम हो सके तो वो जो टीचर्स हैं उनसे हम बात करते हैं और उनसे रिक्वेस्ट करते हैं वो कॉल के टाइमिंग चेंज करने के लिए. ठीक है. बट प्रॉब्लम क्या है, एक दो बच्चे के लिए हम सारे बच्चे का कॉल टाइम नहीं चेंज कर पाएंगे ना. प्रॉब्लम यही है टीचर की, उसको मोबाइल नहीं मिल पाता है. ओके, ऑल राइट. 11 बजे को कोई और ले जाता है क्या मोबाइल? हाँ, मैं इसकी बहन है ना बड़ी वाली, वो पढ़ाई करती है.
तेजल की मम्मी, मैं आपको इस टॉपिक पे मैं सामने से आपको मंडे के दिन कॉल करके बात करती हूँ, बट आपको ये ध्यान देना है कि मंडे से तेजल का एग्जाम है तो उसे मोबाइल मिले, प्लीज आपको इस चीज का ध्यान दो। मैं आपसे कल, मुझे टाइम मिलेगा कल, मैं आपको कॉल करके आपसे बात करती हूँ इस टॉपिक पे, ठीक है? हाँ ठीक है, बात कर लेना जरा। वही मैं सोच रही थी कि टाइम में इसके बड़ी वाली लड़की कराता है ना, आपको कॉल करेंगे एंड आपसे बात करेंगे उसके हिसाब से, ठीक है? सेजल के हम लोग एग्जाम मतलब जितना हो सके 2 बजे को लेंगे, ठीक है? किसी और को कुछ क्वेश्चन है? अनुसाइबा टीचर, टीचर मैं ये बोल रही थी जो आपने वर्कशीट दी वो कब लिखने का है? सो जो लोग हम लोग 10 बजे को वर्कशीट भेजते हैं ना, वो उनको 6 बजे तक उसी दिन सबमिट करना होता है, एंड क्लास में जो भी कर रहे हैं, वीडियो क्लास में जो भी कर रहे हैं, वो 12 बजे को सबमिट करना है। तो क्लास वर्क 12 बजे को एंड होमवर्क जो वर्कशीट भेजते हैं वो 6 बजे तक। जो आपने शॉप से लिया था, स्टेशनरी शॉप से जाके वो, ओके मैं एक्चुअली, या थैंक यू फॉर रेजिंग दैट पॉइंट साहब, आपकी मम्मी। सो जो भी मुंबई में है उनको हमने, सरकार ने जो दिया है BMC, ओके, बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, गवर्नमेंट ने जो दिया है वो वर्कशीट जो मुंबई में है उनको दिया है। जो मुंबई में नहीं है हम उनको फाइल भेजेंगे, ओके, बट ये हम लोग एग्जाम के बाद ही करने वाले हैं, वो एग्जाम नहीं है, वो वर्कशीट्स है जो रोज सॉल्व करना है, उसको सेफली रखो, ओके, कहीं फाइल में। एग्जाम्स के बाद उसके साथ क्या करना है हम बताएंगे, अभी उसमें कुछ भी नहीं लिखना है, सिर्फ उसको सेफली रखना है। हमारे प्रिंसिपल सर ने बताया सबको डिस्ट्रीब्यूट करना है, उसके बाद एक एक दिन एक एक वर्कशीट उससे भरवाना है करके, तो हम लोग एक एक दिन भरवाएंगे एग्जाम्स के बाद, ओके। एंड इसको भी नहीं मिला प्लीज मत चिंता मत करो, हम लोग आपको फाइल भेजेंगे, ओके। और आपको टाइम का अगर हो सके तो मेरा भी 2 बजे का करे तो अच्छा है, मेरे भी बच्चे हैं ना 4-5। ओके, नहीं वही प्रॉब्लम हो रहा है दैट बहुत सारे बच्चे का कॉल्स क्लैश हो रहा है, ठीक है, हम इसका कुछ सॉल्यूशन निकालते हैं, दैट 2 बजे को हो सकता है तो करते हैं, ठीक है? बच्चे मतलब थोड़ा नींद में रहते हैं दोपहर को, इसलिए हमें सुबह रखा था। नहीं वो क्या है, नुसेबा अभी खदीजा के घर पे जा रही है, कैसे चलेगा ना, मतलब मैं सभी मम्मी पापा को भी मैं कहना चाहती हूँ सर, आपके पास भी कोई भी है जैसे कि खदीजा नुसेबा साथ में आगे पढ़ते हैं, वैसे आप पढ़ सकते हो, आपके पास में कोई और है जो जिसके घर आप जा सकते हो एंड क्लास अटेंड कर सकते हो, तो प्लीज करो, अच्छा रहेगा, ओके। क्योंकि मुझे पता है दैट सबके पास 3-4 बच्चे रहते हैं एक साथ में होता है, बट हम भी कुछ नहीं कर सकते ना, क्योंकि हम भी कॉल्स लाइक 11 o'clock लेते हैं, फिर 2 बजे लेते हैं, क्योंकि 70 बच्चे साथ में सबको बुला नहीं सकते हैं, 10-10 बच्चे का ही कॉल लेते हैं हम लोग भी, तो इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। हम लोग थोड़ा सोल्यूशन निकालेंगे उसको, 2 बजे को हो सकते हैं क्या नेहा, नेहा जस्ट गिव अस अ मोमेंट, ओके, आई विल कम बैक टू यू। नेहा नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन आस्क, ओके, लेट नुसेबा'स मॉम फिनिश, देन यू कैन आस्क नेक्स्ट क्वेश्चन। यस नुसेबा की मम्मी, हां फिर बंद करो, चालू है, ओके। नुसेबा की मम्मी मैं आपको आपसे बात करती हूं इस कॉल के बाद। नेहा डू यू हैव अ क्वेश्चन बाबा? दीदी मेरे भाई का 11:30 को रहता है मीटिंग, और मेरी बहन का 12 बजे रहता है। ओके नेहा, और जिनको भी टाइमिंग को लेकर इश्यू है, जिनको भी टाइमिंग को लेकर पर्सनली दीदी को फोन करके बता दो, या तो व्हाट्सएप पे, फोन भी करने का जरूरत नहीं है, आप व्हाट्सएप पे रिकॉर्ड करके दीदी को भेजो, दीदी सबका नाम नोट डाउन करेगी और हम काव्या दीदी, प्रणाली दीदी और मैं बैठ के सॉल्यूशन इसका निकालने की कोशिश करेंगे। हमें ऑलरेडी पता है दैट सेजल, नेहा और नुसैबा का प्रॉब्लम है दैट 11 बजे कॉल अटेंड करने के, कोई और को प्रॉब्लम है तो हमें मैसेज भेजो, व्हाट्सएप पर रिकॉर्ड करके मैसेज भेज दो कि मैं सेजल की मम्मी हूँ, मुझे प्रॉब्लम है ये टाइमिंग से, हम समझ जाएंगे और उन बच्चों का नोट डाउन कर लेंगे नेम, और बाद में हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे उस पर। Okay, so कोई और क्वेश्चन है तो अभी पूछो। रेनू यू हैव अ क्वेश्चन? हेलो, हाँ साहिल, वन सेकंड, रेनू आफ्टर रेनू साहिल यू कैन आस्क, ओके। दीदी मदर क्वेश्चन, एवरीबॉडी मैं क्या टीचर दीदी
Pooja and Sahil, wait na. Renu is asking. Next question you can ask, okay? Next Sahil will go, after that Pooja. हाँ, Renu, tell me. तो दो तीन महीने लग जाएगा अभी मतलब स्कूल खुलने में. हाँ मतलब ऐसे तो लग रहा है क्योंकि मुंबई में बहुत सारे कोरोना वायरस केसेस है एंड खुलेगा तो भी फर्स्ट खुलेगा स्कूल्स 9th standard के लिए, 9वीं 10वीं के लिए फर्स्ट खुलेगा, उसके बाद ही छोटे बच्चे के अलाउ करेंगे. तो जब भी हमें पता चलता है स्कूल से तो हम आपको भी बताएंगे, बट स्कूल खुलेगा तो आपको एक हफ्ते के अंदर आना पड़ेगा. आप गांव में है सपोज, बताएंगे उसका चिंता मत करो, बट आप अभी पकड़ के चलो तो दिवाली तक नहीं खुलने वाला है 5वीं के लिए. ओके अच्छा, बड़े बच्चों का हमें पता नहीं चला अभी. ओके साहिल, नेक्स्ट यू कैन गुड आफ्टरनून, टेल मी साहिल. कब टाइम में होगा? मैं आपको टाइम टेबल भेजूंगी, 2 बजे एग्जाम्स है, किसको 11 बजे एग्जाम होगा और किसको 2 बजे एग्जाम होगा मैं बताऊंगी कल. ओके कल आपको टाइम टेबल मिल जाएगा उसका, ठीक है? ओके पूजा, यू हैव अ क्वेश्चन. यस दीदी. टेल मी बाबा. दीदी मैं गांव में हूँ, मेरे पापा बंबई में है ना, तो आपने बोला था कि पापा को दुकान शॉप से हम लोग को बुक मिलेगा. हाँ. तो वो शॉप वाला कहा कि टीचर से बात कर रहा हूँ तो पापा को पढ़ती है तो आप आपके पापा को ऑलरेडी मिल चुका है वो चीज. ओके मैंने कल ही आपके पापा से बात किया, आपके पापा को मिल चुका है ऑलरेडी चीज. पापा से बात करना और उनको बोलना तुझे कोरियर कैसे करना है करके. ओके ऑलराइट, एनीबॉडी एल्स हैज अ क्वेश्चन प्लीज रेज द हैंड. प्रणाली कैन यू लुक हू इज रेजिंग अ हैंड? या फॉर श्योर. कोई और को कुछ क्वेश्चन है स्कूल के बारे में या कुछ चीज के बारे में? नो दीदी. नो, नो वन इज रेजिंग देयर हैंड. नो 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 वन इज रेजिंग देयर हैंड. ऑलराइट. If you have any other question also, आप कॉल के बाद हमें 7 बजे तक कॉल कर सकते हो या मंडे को मैसेज भेज सकते हो और क्या कॉल कर सकते हो. हमने ये नोट डाउन किया जिन बच्चे को प्रॉब्लम है 11 बजे को कॉल, बट जिन बच्चे को प्रॉब्लम नहीं है आपको रोज आना पड़ेगा कॉल पे, जूम कॉल पे रोज आना पड़ेगा. प्लीज टाइम पर आओ, हम लोग बार बार कॉल करना पड़ रहा है कॉल पे आ जाओ करके बोलने के लिए. प्लीज आपको पता है आप सब लोग को अलार्म रखने के लिए आता है फोन पे, नहीं आता है तो सीख लो अलार्म रखना है फोन पे. ओके 10:55 को अलार्म रख लो एंड कॉल पे आ जाओ. ओके जो भी कॉल 11 o'clock जो कॉल हो रहा है 5 मिनट पहले आ जाओ सारे कॉल पे. ओके यस आरन. यस जूम मीटिंग कितना बजे? 11 o'clock होता है रोज. ओके बट एग्जाम के टाइम नेक्स्ट वीक जो है नेक्स्ट वीक का हम लोग बताएंगे 11 बजे को तुम्हारा एग्जाम है या 2 बजे को तुम्हारा एग्जाम है, क्योंकि सबको साथ में हम लोग एग्जाम नहीं ले सकते हैं, 5-5 बच्चे का ही हम लोग एग्जाम ले सकते हैं. तो इसलिए कोई कोई बच्चे को 11 बजे होगा, कोई कोई बच्चे को 2 बजे होगा, ठीक है? तो दीदी जैसे टाइमिंग चेंज हो, 5 बच्चे को आप एग्जाम लेंगे तो उस पे हमें बता देना एक बार. हाँ हाँ बता देंगे, कल तक बता देंगे. रहेगा और छोटी वाली को 4 बजे से रहता है 5 बजे तक, तो सुषमा का रहेगा 12:30 से और 11 से 12:30 बजे तक, तो हमको बोल देना एक बार. मैं बताती हूँ, ठीक है? आप लोग मैं कल तक नाजनीन प्रणाली और मैं आपको भेज. दीदी ये भी है सुषमा सुनती भी नहीं, इतना मैं बोलती हूँ करने में, बार बार प्रेशर डालती हूँ तब सुनती रहती, बकिया एक भी चीज नहीं सुनती है करने में, इतना चिल्लाती बहुत. नहीं देखो हाँ ये फट्टा लगाओ, ये सुनती नहीं बिल्कुल भी. ये सारे पेरेंट्स का प्रॉब्लम हम समझ रहे हैं, जब बच्चे घर पे है तो सुनने फिर भी मैं करती हूँ कोशिश, बहुत करती हूँ इसको करने के लिए लेकिन ये सुनती नहीं. देखो स्कूल में होता है तो हम लोग मैनेज कर सकते हैं दैट. ओके हम लोग कि हम भी समझ रहे हैं कि स्कूल में होता तो फटका दे सकते हो, लेकिन अभी फोन से हम समझा सकते हैं एक बार आपकी बात और हमारे बात में बहुत फर्क होता है. नहीं वो समझ रहा है इसलिए हमने बोला ना, HM ने भी बोला है, सचिन सर ने भी बोला है, सब बच्चे को बोलो जो भी 20 दिन से ज्यादा एब्सेंट रहते हैं उनको हम लोग नेक्स्ट ईयर स्कूल आने के लिए कुछ प्रॉब्लम हो सकता है. जो लोग 1 महीने से ज्यादा एब्सेंट रहते हैं या होमवर्क नहीं करते हैं, तो ये सारे बच्चे को मैं बोल रही हूँ दैट आप बहुत सारा टाइम मिस करते हो, होमवर्क नहीं करते हो या क्लास नहीं आते हो,
ये सारे अटेंडेंस और ये सारे मार्क्स स्कूल को दिया जा रहा है. ओके, तो नेक्स्ट ईयर प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए. स्कूल तो खुलने वाला है, कभी तो खुलने वाला है कोरोना वायरस के बाद. ओके, आइदर दिसंबर में खुलने वाला है, जनवरी में खुलने वाला है. स्कूल तो वापस आना है, प्रॉब्लम होना चाहिए. ओके, तभी आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए. सो सारे बच्चे, वी आर वेरी स्ट्रिक्टली टेलिंग यू प्लीज, हम लोग बहुत मतलब आपका ये वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट आप लोग भी मतलब बहुत कोशिश कर रहे हो ऑनलाइन क्लास आने के लिए, सबके लिए ये नया चीज है एंड ऑल दैट. बट प्लीज ट्राई करो दैट रोज मैं 10 बजे उठ जाऊंगा, 10 बजे जो होमवर्क दे रहा है मैं कर दूंगा, 11 o'clock जो क्लास है मैं उस पर अटेंड करूंगा, फिर मेरा काम खत्म हो जाएगा, फिर मेरे को पूरा टाइम है खेलने के बाद. 12 बजे के बाद मेरा पूरा टाइम है खेलने के लिए, 2 घंटा के लिए मेरे को स्कूल आके स्कूल का काम करना है. ठीक है, ओके दीदी. आई थिंक समीर हैड अ क्वेश्चन. यस समीर, टेल मी. समीर एंड अंकिता जाता है क्या बाबा? यस समीर का, समीर का सब सही रहता है, सब अच्छे से पढ़ता है. हाँ हाँ, नहीं नहीं, समीर क्लासेस आता है, मैं इसलिए सभी मम्मी पापा को बता रही हूँ. हम लोग रोज भेजते हैं. ओके, और रोज वो अटेंडेंस भेजते हैं, आप चेक किया करो. मैंने अभी समझाया, आप सबको समझाया, हरा कलर रहता है मतलब उसने काम किया और जूम क्लासेस पे आया, लाल कलर रहता है मतलब उसने नहीं आया. सो आप रोज 7 बजे उसको चेक करो, मेरे बच्चे ने काम किया क्या, मेरे बच्चे ने जूम क्लास. Okay, Ankita, do you have a question? Last 5 minutes, if all any of you ask. Didi. Yes, Baba, Ankita. Didi, मेरा homework late जाते क्योंकि mobile खाली नहीं रहता है. मेरे friend का भी lecture रहता है ना इसके लिए. हाँ, इसलिए हमने 6 बजे तक time दिया बाबा. 6 बजे तक आप भेज सकते हो. Okay? 6 बजे तक आप homework करके भेज सकते हो, which is okay आजकल. Okay? Ankita, tell me. दीदी, मेरे डैडी बम्बई में, मैं गांव में आई तो उनको पेपर मिला है. आपके पापा मुंबई में है क्या? यस. ओके, ऑल राइट अंकिता, मैं नोट डाउन करती हूँ. मैं तुमसे नाज़नीन दीदी और मैं तुमसे अलग से बात करती हूँ कॉल करके. ऑल राइट. Savi, I just wanted to add one last thing. Tell me, सारे मम्मी पापा जिनको भी टाइमिंग का प्रॉब्लम है, एक बार सॉरी, हू इज स्पीकिंग? Pranali, go ahead, then you can begin unmute. Okay, जिनको भी टाइमिंग का प्रॉब्लम्स है, आप एक बार चेक करिए कि आपके आजू बाजू कोई रहता है या नहीं रहता है. अगर कोई नहीं रहता है तो हम लोग वी विल ट्राई टू फाइंड आउट सम सॉल्यूशन, तो हम लोग सॉल्यूशन ढूंढेंगे. पर अगर कोई रहता है तो प्लीज अपने बच्चे को उसके साथ जाके पढ़ाइए, क्योंकि मैं देखती हूँ जब नुसाइबा और खदीजा साथ में पढ़ते हैं तो काफी इम्पैक्ट रहता है. मतलब दो बच्चे अगर साथ में पढ़ रहे हैं, अगर खदीजा को कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो नुसाइबा समझा सकती है, नुसाइबा को नहीं समझ में आ रहा है तो खदीजा भी समझा सकती है. सेम ऐसा प्रीतम और सुहानी के साथ भी होता है. तो अगर ऐसा है कि आपके आजू बाजू भी कोई रह रहा है तो बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज है ये, है ना? एंड अगर आपके फोन है, करेक्ट, लाइक प्रणाली दीदी से जिसके पास भी फोन है, आपके पास में कोई रहता है जिसके पास फोन नहीं है तो उनको प्लीज मदद करने के लिए ट्राई करो. सबका थोड़ा मुश्किल टाइम चल रहा है, कोई किसी किसी का फोन नहीं होता है तो उनके उनके बच्चा एक का पढ़ाई रुकना नहीं चाहिए. सो आई नो दैट प्रीतम इज हेल्पिंग सुहानी, नुसैबा हेल्पिंग ईच अदर, राज इफ यू कैन हेल्प शिवानी, लाइक दैट. आपके बाजू में किसी का मोबाइल नहीं है और आप आके पूछ रहे हैं प्लीज मेरे बच्चे आपके साथ पढ़ाई कर सकते हैं, उनको प्लीज हाँ बोलो सो दैट कि उनका भी पढ़ाई नहीं रुकेगा. रिया, यू हैड अ क्वेश्चन बाबा? नहीं दीदी. ओके, ऑल राइट, आप किसी और को क्वेश्चन But I can still see raised hand from Pritam. Pritam, आपको कुछ question है? Pritam, Pritam की mama in Sejal. हाँ teacher, वो सुहानी आती है ना, पढ़ती है तो कुछ बोलती ही नहीं, उसी में बिजी रहता है. वो आती है खाली चुपचाप बाकी. वो थोड़ी शांत बच्ची है, ज्यादा बोलती नहीं है बट अच्छी बच्ची है. ठीक है, तो इसके लिए उसकी मम्मी को बोली मैं मोबाइल कोशिश करके ले लो, उसको इधर सारा मारता है क्या पता नहीं. इसके साथ मैं कितना बोलती, प्रीतम बोलता है
अब कोई क्वेश्चन पूछते हैं ना पढ़ने के लिए, वो जवाब ही नहीं देती है। कितना मैं बोलती हूँ तो भी चलेगा, क्लास पे आने के लिए बोलो, मैं उससे बात करती हूँ। बट उसको जब तक उसको मोबाइल नहीं मिलेगा तब तक एटलीस्ट, और उन्होंने बोला 2 वीक में अरेंज कर देंगे करके, तब तक उसको। ओके थैंक यू, थैंक यू, एक्चुअली थैंक यू सारे मम्मी पापा जो आपके बच्चे के पढ़ाई के लिए टाइम निकाल के आज आए। एक्चुअली वही सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, आप टाइम निकाल के आपके बच्चे का पढ़ाई का देख रहे हैं, क्योंकि काफी मम्मी पापा है जिन जो इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, और मम्मी पापा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं तो बच्चे भी इंटरेस्ट नहीं लेंगे। ठीक है, तो जो भी मम्मी पापा आए हैं उन सबके लिए वेरी बहुत बहुत धन्यवाद। आपके बच्चे के लिए आप मतलब कोरोना वायरस चल रहा है, जो भी चल रहा है, आप टाइम निकाल के बोल रहे हैं नहीं मेरा बच्चा ऑनलाइन पढ़ेगा करके। आप यही इंटरेस्ट दिखाओगे तो बच्चे को भी समझ जाएगा दैट मतलब पढ़ाई कितना इम्पोर्टेंट है। हम ये सब चीज जो भी हम कर रहे हैं आपके पढ़ाई बच्चे की पढ़ाई के लिए ही है, और आपके बच्चे आगे जाके कुछ करें। ओके, पढ़े होके कुछ बने और बच्चे जॉब पे चले। तो मतलब 5वीं के बच्चे हैं, छोटे हैं, बट फिर भी मतलब अभी इस साल जो सीख रहे हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मतलब आगे जाके वही काम आएगा, वो 10वीं में जाएंगे 12वीं में जाएंगे उसी के लिए काम आएगा, दैट इंग्लिश पढ़ना सीखे, मैथ्स पढ़ना सीखे, सो दैट उनका 10वीं में भी वो काम आएगा। सो प्लीज टेक दिस ऑनलाइन स्कूल सीरियसली एंड रोज होमवर्क करो, और जो भी प्रॉब्लम है प्लीज कॉल करो। हम लोग फोन नहीं उठाते हैं तो मतलब है दैट हम लोग आइदर मीटिंग में रहते हैं या कोई और क्लास ले रहे होते हैं। सो हमें भी पता है दैट आप बहुत बार कॉल करते हो, हम कभी कभी उठा ही नहीं पाते हैं, क्योंकि हम लोग जैसे कि अभी हम लोग मीटिंग ले रहे हैं, मेरे को अभी 10 कॉल आ चुका है और हम लोग उठा नहीं पा रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ हम लोग उठा नहीं पा रहे हैं, तो ऐसे मत समझो हम लोग मतलब आपसे बात नहीं करना चाहते हैं, हम लोग बिजी रहते हैं। तो आप प्लीज वॉइस मैसेज भेजो या मैसेज भेजो, हम लोग जरूर उसी दिन रिप्लाई करेंगे आपको। ठीक है, क्योंकि 70 बच्चे अभी 3 दीदी आ गए हैं, फिर भी काम तो बहुत रहता है। ओके, तो इसलिए हम लोग बोल रहे हैं आपको। इसके अलावा रिचार्ज के लिए मदद चाहिए तो आप कभी भी हमें बोल सकते हो, हम आपका फोन का रिचार्ज करवा सकते हैं। ठीक है, बच्चे बच्चे को पढ़ना चाहिए, बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं तो हम लोग रिचार्ज करवा सकते हैं आपका। दैट्स ऑल, नो एनीथिंग एल्स, नथिंग ना। इस बार आपका रोल बहुत इम्पोर्टेंट है, तो प्लीज आप लोग सब ध्यान दीजिए कि आप लोग इस बार बहुत इम्पोर्टेंट रोल पे हो। दीदी के जगह आप लोग हो, आप लोग अपने बच्चे को घर से ट्रेन कर रहे हो, दीदी यहाँ से कर रही है, आप मेन हो उनके लिए। आपके पास आपके बच्चे पूरा टाइम है, आपके ऊपर है कि आप उनको कितना समझाते हो पढ़ाई के लिए। वहां पर से दीदी तो समझा रही है बट आपको भी समझाना है। थैंक यू पेरेंट्स, अगर आपको कुछ भी और डाउट है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं रिकॉर्डिंग करके, और हम आपके जवाब का आंसर जल्दी दे देंगे। ओके, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। अगले महीने वापस हम लोग पीटीएम लेंगे, तभी भी ज्वाइन कर लेना। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, बाय। बाय दीदी, बाय दीदी, बाय दीदी, बाय दीदी, थैंक यू, बाय दीदी, बाय दीदी, थैंक यू, बाय दीदी, थैंक यू। लाल वाला बटन होगा उसमें लीव मीटिंग कर सकते हो, मैं रेड वाला बटन बात करने वाले अगेन end this meeting and then join back again. We will join back again. Yeah, yeah. Cool, all right. Okay, fine. Good idea.